अरे यार तुम रोज रोज हिंगे बैठा दे, आज मैं होंगे बैठूंगा, वो गाड़ी चलानी है। कहा कह रहा आवाज ना आ रही। अरे मैं गाड़ी चलाऊंगा, वो होंगा दे तू हिंगा। आवाज ना आ रही कहा कह रहा। अरे मैं गाड़ी चलाऊंगा, तू हिंगे को आजा, वो होंगा जान दे। जब तू निंगा के देख ला आवाज ना आती नहीं। तू आऊंगे। तेल गिरवा लिया मैं। कहा कह रहा? तेल गिरवा लिया मैं। अरे क्या कह रहा है? अरे तेल गिरवा लियो। अरे तू सही कह रहा है, हिंगे तो आवाज ना आती, ले तू ही चला गाड़ी, मेरे बस की ना हो।